शेफ़ की रेसिपी ट्राई करने जा रही हूँ, जिनका दावा ये है कि रेसिपी 1 मिनट के अंदर अंदर रेडी होगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों को पता चले कि ये रेसिपी एक डिज़ास्टर थी या फिर वाकई ही ये रेसिपी 1 मिनट के अंदर रेडी होती है। तो इस रेसिपी के लिए हमें सबसे पहले 1 कप चाहिए होगा, जिसके अंदर हम लोग ऐड करेंगे 6 टेबल स्पून मैदे के। उसके बाद हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर के। अगर आप लोग के पास बेकिंग सोडा है तो वो भी आप लोग इसके अंदर 1/4 टीस्पून ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग इन चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा बाद में मिक्स नहीं होती, तो हम लोग इनको इस स्टेप में मिक्स कर लेंगे। अब हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून आइसिंग शुगर। अगर आप लोगों के पास आइसिंग शुगर नहीं है तो आप लोग घरों में जो आम शुगर होती है उसको भी आप लोग पाउडर फॉर्म में करके इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। अब हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे 3 टेबल स्पून मक्खन के, 2। अगर आप लोगों के पास घी है या फिर ऑयल, वो तो आप लोग इसमें वो भी ऐड कर सकते हैं। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे 3 टेबल स्पून नीम गर्म दूध के। आप लोगों ने इसके अंदर ठंडा दूध बिल्कुल भी ऐड नहीं करना, हम लोग इसके अंदर नीम गर्म दूध ही ऐड करेंगे। अब हम लोग इसके अंदर ऐड करेंगे 1 पिंच ऑफ सॉल्ट। अब हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक भी गिटली नहीं रहनी चाहिए। अगर आप लोगों का मटेरियल मेरी तरह बहुत हार्ड है तो आप लोग इसके अंदर 3 टेबल स्पून मिल्क के और ऐड कर सकते हैं। मेरा मटेरियल बहुत हार्ड था, इसी वजह से मैंने इसके अंदर 3 टेबल स्पून मिल्क के और ऐड किए हैं। हम लोग इसको यूँ अच्छे से मिक्स कर लें कि आप लोग देख सकते हैं कि हमारा मटेरियल रेडी है। आप लोगों के भी मटेरियल की यही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। आप लोगों का मटेरियल बहुत ही सॉफ्ट और इतना ही पतला होना चाहिए। अब हम लोग अपना माइक्रोवेव खोलेंगे, उसके अंदर अपना कप रख देंगे एंड 1 मिनट के लिए हम लोग 1 मिनट का टाइम लगा देंगे अपने माइक्रोवेव पर एंड देन हमें 1 मिनट के लिए वेट करना होगा। ये आप देख सकते हैं कि हमने अपना कप माइक्रोवेव के अंदर रख दिया है और हम लोगों ने इसको 1 मिनट पे भी लगा दिया है। आप लोग देख सकते हैं कि हमारा केक रेडी हो रहा है माइक्रोवेव में। और ये देखिए जी, हमारा केक रेडी हो गया है। एक तो ये 1 मिनट में रेडी नहीं हुआ, ये 3 मिनट्स में रेडी हुआ है, और दूसरा ये हार्ड है। मैं इस रेसिपी को दोबारा ट्राई नहीं करूँगी। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों के लिए ऐसी और वीडियोज़ लेके आऊँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगली दफ़ा तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।